तो क्या कहते हो, चलो चेक करते हैं। सो ये वायरल रॉयल इनफील्ड टॉय मीशो से मैंने भी मंगवा लिया है। चलो देखते हैं ये कैसा दिखता है। देखो, अगर इसके फर्स्ट लुक की बात करें तो ये एकदम रियलिस्टिक लगती है, जिसमें हमें चेंज करने के लिए 2 कलर की टंकी के साथ एक बैक सीट मिलती है। अगर आप चाहो तो सीट को खोलकर टंकी को चेंज कर सकते हो एंड इस कलर में ये काफी क्रेजी लगती है। इसके कूल फीचर ये है कि इसके हैंडल को आप मूव कर सकते हो, इसमें गियर डालकर आप चला सकते हो एंड ब्रेक भी मार सकते हो। अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो फॉलो करके कमेंट कर दो रॉयल, लिंक आपके डीएम में होगा, मगर लिंक जाएगा तभी जब आपने फॉलो किया होगा।